नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल ऑटोटेक में आपका स्वागत है। दोस्तों ये मारुति सुजुकी सिलेरो है, VX है, 2016 मॉडल है। और इसमें कस्टमर कंप्लेंट है कि गाड़ी मिसफायर हो रहा है, मतलब सिलेंडर उसका मिसफायर हो रहा है। और इसके उस फॉल्ट को अपन स्टेप बाय स्टेप डायग्नोस करेंगे और क्लियर करेंगे। और ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लास्ट तक देखो। फॉल्ट थोड़ा हटके है, उसको पकड़ना एक चैलेंज है और उसको अपन दिखाता हूँ लाइव फॉल्ट। और जैसा भी गाड़ी को मैंने स्टार्ट किया, गाड़ी अपनी स्टार्ट हो गई है। और इसमें ये है कि इसमें कंपनी फिटेड CNG भी है, लेकिन ये जो फॉल्ट है पेट्रोल और CNG दोनों में ये फॉल्ट कोड जनरेट होता है। मतलब जो सिलेंडर मिसफायर है वो पेट्रोल में भी हो रहा है और CNG में भी हो रहा है। अभी ये CNG में कन्वर्ट हो गया, देखेंगे। और यहाँ पे उसका जो चेक लाइट है यहाँ पे नहीं आ रहा है। और इसको अपन इंजन में इसको स्कैन करेंगे, रेड ट्रबल कोड, तो यहाँ पे नो ट्रबल कोड बता रहे। और CNG में देखते हैं रेड ट्रबल कोड, तो यहाँ पे भी नो ट्रबल कोड। मतलब फॉल्ट कोड स्कैनर पे शो नहीं हो रहा है, लेकिन गाड़ी में प्रॉब्लम है, इंजन उसका मिसफायर हो रहा है। तो देखेंगे तो इंजन पूरा हिल रहा है। एक नॉर्मली चेक करने का आपको जो अपना देसी तरीका है वो बता दूँ। जैसा भी मैं सिलेंडर 1 का इग्निशन कॉइल हटाऊंगा तो ये देखो पूरा बंद हो गया गाड़ी, मतलब ये वर्किंग कर रहा है। वापस स्टार्ट कर गाड़ी। और सिलेंडर 2 का भी एक बार कॉइल निकालेंगे तो भी ये वाइब्रेशन बढ़ गया, अभी ये भी बंद भी हो जाएगी। मतलब ये अपना सेकंड वाला जो सिलेंडर है वो भी काम कर रहा है। अभी थर्ड में देखेंगे तो यहाँ पे देखेंगे तो कुछ भी रिस्पांस नहीं है। ये सिम्टम्स है फर्स्ट कि ये सिलेंडर नंबर 3 में प्रॉब्लम है। तो अभी इसका अपन कॉइल स्पार्क प्लग ऑलरेडी डाला हुआ है, तो अपन इसका जो कॉइल का सॉकेट है उसमें सप्लाई चेक करेंगे और साथ में इंजेक्टर में भी सप्लाई चेक करेंगे। ये पेट्रोल 3 नंबर सिलेंडर में मैंने लगाया और यहाँ पे देखेंगे तो लाइट ब्लिंक कर रहे हैं। मतलब ये अपना इंजेक्टर में भी सप्लाई आ रहा है। हालांकि ये CNG और पेट्रोल दोनों में प्रॉब्लम है, लेकिन आपको दिखाने के लिए आपको मेन चेक करना है इसके कॉइल के अंदर सप्लाई। तो इसका स्टेप बाय स्टेप सप्लाई चेक करते हैं। इसके लिए गाड़ी को मैं ऑफ़ करके ऑन करूँगा। ऑन किया मैंने तो मल्टीमीटर को 20 वोल्ट DC पे मैंने सेट किया है, ग्राउंड लगा दिया। और इसमें इग्निशन स्विच करंट देखेंगे पहला, यहाँ पे लगा दिया मैंने फर्स्ट में। तो यहाँ पे बैटरी वोल्टेज शो कर रहा है। और सेकंड नंबर में अपन ग्राउंड चेक करेंगे। यहाँ पे लगाया और यहाँ पे 12 वोल्ट शो हो रहा है। या मतलब ये माइनस ग्राउंड उसमें आ रहा है। अभी थर्ड के लिए अपन चेक करेंगे। उसके लिए ये जो पल्स चेक करने के लिए दोनों थ्योरी से चेक कर सकते। ग्राउंड पे लगा के थर्ड में देखेंगे तो यहाँ पे 3.86 ये वोल्टेज आ रहा है इग्निशन स्विच ऑन में। तो ये इसका जो वोल्टेज है ये प्रॉपर आ रहा है, क्योंकि आपको मैं यहाँ पे भी सेम उसका दिखा दूंगा। तो भी उसमें भी सेकंड में भी आप चेक करेंगे तो जो पल्स है उसमें आपको उतना ही दिखाई देगा। इग्निशन स्विच करंट ग्राउंड और ये थर्ड में पल्स यहाँ पे लगा दिया मैंने, तो यहाँ पे भी सेम आ रहा है। इट मीन्स इसके अंदर सप्लाई आ रहा है, लेकिन ये कॉइल काम नहीं कर रही है। वो भी आपको दिखाता हूँ मैं। तीनों वायर में सप्लाई प्रॉपर आ रहा है, लेकिन जैसे भी अपन गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो ये 3 नंबर कॉइल से करंट जो स्पार्क प्लग से नहीं निकलता है। तो इस कॉइल को मैंने बाहर निकाला है सॉकेट में लगा के। इसमें एक एक्स्ट्रा प्लग लगा दिया
तो इसमें अपन देखेंगे गाड़ी स्टार्ट करने के बाद इसमें करंट आ रहेगा, यहाँ पे करंट आना चाहिए, लेकिन इसमें करंट नहीं आ रहा है। आपको मैं स्टार्ट करके दिखाता हूँ। चालू कर, स्टार्ट। ये गाड़ी स्टार्ट किया, लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो कुछ भी स्पार्किंग नहीं हो रहा है। और ये अपनी गाड़ी स्टार्ट कंडीशन है। तो इस केस में पल्स है ना, इसमें सप्लाई तो आ रहा है, लेकिन स्टार्ट करने के बाद इसके अंदर पल्स नहीं आ रहा है। गाड़ी बंद कर। इसकी वजह से यहाँ पे स्पार्क नहीं आ रहा है। तो अपन डायरेक्टली फॉल्ट के ऊपर जाते हैं। तो इसको है ना, एक बार इसका जो एक ECM है, इसको मैं चेंज करके देखता हूँ। और इसके लिए मैं एक दूसरा एक ECM लाया हूँ, सेम पार्ट नंबर है, उसको एक बार डाल के देखते हैं। सेम खोल लिया मैंने, सेम है। देखेंगे HB, और यहाँ पे भी देखेंगे तो HB। तो अपन सेकेंड ECM लगाते। यहाँ पे मैंने यूज़ ECM बिठा दिया है, और ये कार का है। तो इसका इग्निशन स्विच ऑन करता हूँ मैं। तो यहाँ पे देखेंगे तो उसका जो सिक्योरिटी लाइट ये ब्लिंक कर रहा है, लेकिन इसका ऑलरेडी इसके पहले मैंने वीडियो डाला है कोडिंग का, इसलिए मैं अभी कोडिंग डायरेक्टली कर देता हूँ और फॉल्ट दिखाता हूँ ये अपना क्लियर हो रहा है क्या। यहाँ पे प्रोग्राम सक्सेस आ गया, ओके। ये भी ब्लिंक कर रहा है। अभी जैसे भी मैं बंद करूँगा और ऑन करूँगा तो ये सिक्योरिटी लाइट चली जाएगी। और आपको अभी मैं ये अपना सक्सेस हो गया। इसका ऑलरेडी देख सकते हैं, मैंने ऑलरेडी वीडियो डाला हुआ है सिलेरो का, इसलिए मैं रिपीट नहीं करना चाहता हूँ। तो सीधा फॉल्ट पे जाते हैं। तो एक बार गाड़ी को स्टार्ट करके मैं आपको दिखाता हूँ। 3 नंबर जो कॉइल है उसमें जो सिलेंडर में मिसफायर होता है। गाड़ी स्टार्ट कर। यहाँ पे देखेंगे तो स्पार्किंग हो रहा है, और बंद कर। और यहाँ पे इसमें भी फिटिंग करके दिखाता हूँ, सिलेंडर जो मिसफायर हो चला गया क्या। स्टार्ट कर। और यहाँ पे देखेंगे तो अपना इंजन स्मूथ हो गया। और आपको मैं इसका 3 नंबर जो सिलेंडर है वो निकाल के भी दिखाता हूँ, उसका सॉकेट। ये देखो वाइब्रेशन चालू हो गया पूरा, जैसा भी लगाऊंगा स्मूथ हो जाएगा। मतलब ये वर्किंग अभी प्रॉपर कर रहा है। तो फॉल्टी ECM की वजह से ये प्रॉब्लम आया था। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया रहेगा। जय हिंद दोस्तों।